आपने ट्रेनों और प्लेटफार्म से जुड़े कई अजब गजब और रहस्यमय किस्से सुने होंगे, लेकिन इन सभी में सबसे ज्यादा रहस्यमय किस्सा इटली की उस ट्रेन का है जो 106 यात्रियों के साथ गायब हो गई। दरअसल जेनेटी नाम की ट्रेन साल 1911 में रोमन स्टेशन से रवाना हुई। जैसे ही ये ट्रेन एक सुरंग में घुसी वो अचानक गायब हो गई। ट्रेन की काफी खोजबीन की गई लेकिन कुछ पता नहीं चला। हालांकि बाद में उसी ट्रेन में सवार 2 लोग सुरंग के बाहर मिले। उनका कहना था कि जैसे ही ट्रेन सुरंग के पास पहुंची वहां से एक अजीब सा धुआं निकल रहा था। इसको देखकर वे काफी घबरा गए और ट्रेन से कूद गए। इस घटना के बारे में कहा जाता है कि ये ट्रेन अपने समय से 71 साल पीछे यानी पास्ट में चली गई थी, क्योंकि ट्रेन को गायब होने से 71 साल पहले 1840 में मैक्सिको में देखा गया था। सबसे हैरानी की बात ये थी, जब इस ट्रेन को 1911 में पहली बार ही चलाया गया था तो वह 1840 में कैसे देखी गई। एक बात और सामने आई कि 1840 में मैक्सिको के एक हॉस्पिटल में 104 लोगों को रहस्यमयी तरीके से भर्ती कराया गया था। वे लोग सिर्फ इतना बता पा रहे थे कि वे यहाँ ट्रेन से आए हैं, लेकिन सबसे अजीब बात ये थी कि 1840 में ऐसी कोई ट्रेन थी ही नहीं जो इटली से मैक्सिको जा सके। दोस्तों, आपका इस पूरी घटना पर क्या विचार है हमें कमेंट में जरूर बताइएगा और ऐसी इंटरेस्टिंग जानकारी के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।